एयरप्लेन मोड ऑन करते ही फोन ऑफलाइन हो जाता है, पर क्या फोन सच में कुछ भी सिग्नल भेजना बंद कर देता है या फिर सिर्फ हमें ऐसा लगता है? चलो 59 सेकंड में रियलिटी समझते हैं। जैसे ही एयरप्लेन मोड ऑन होता है, फोन अपने सारे वायरलेस ट्रांसमीटर्स बंद कर देता है। मोबाइल नेटवर्क्स, कॉल्स, एसएमएस, मोबाइल डाटा सब एक ही सेकंड में कट। पर ये सिर्फ एक पार्ट है। एयरप्लेन मोड वाईफाई और ब्लूटूथ को भी डिफॉल्ट ऑफ कर देता है, लेकिन ट्विस्ट ये है, आप चाहो तो इन्हें मैनुअली ऑन कर सकते हो। इसीलिए फ्लाइट्स में वाईफाई काम करता है। जीपीएस एक्चुअली कोई सिग्नल नहीं भेजता, फोन सिर्फ सैटेलाइट से सिग्नल रिसीव करता है। इसलिए एयरप्लेन मोड में भी मैप्स और लोकेशन काम कर सकते हैं, स्पेशली ऑफलाइन मैप्स। एयरप्लेन मोड का सबसे अंडररेटेड बेनिफिट, फोन टावर्स को ढूंढना बंद कर देता है। सिग्नल सर्च बंद होते ही फोन की बैटरी ज्यादा टाइम तक चलती है। सिंपल लैंग्वेज में एयरप्लेन मोड फोन को बंद नहीं करता, सिर्फ बाहर सिग्नल भेजना बंद करता है। अगर ये क्लैरिटी यूजफुल लगी हो तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि आगे भी आपको ऐसे स्मार्ट टेक वीडियो सिंपल लैंग्वेज में मिलते रहे। तो मैं मिलता आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।